तो भाई रात में कुछ ऐसा आ रहा है सीन, सामने देखो एक बार दीवार में, कभी बाहर निकले। हेलो भाई, मैं निखिल और आज अपनी बारी है पीसीआर लाइट लगाने की ट्रैक्टर में, जी जॉन डियर में। बाकी इसको लाइट अब भी चाहिए, तो मैंने गाड़ी गई है अपनी स्कॉर्पियो, तो उसमें मैंने चालू करके देख लिया तो चल रहा था बढ़िया। बाकी अपनी बात रही सीटी लगाने की, तो सीटी के लिए आज मेरे पास बुलेट है ही नहीं, देख लो आज भी नहीं है गाड़ी, पेशेंट भी नहीं है, वो भी नहीं है, वो दोनों गाड़ी खड़ी है उधर। बाकी अपनी लाइट आ चुकी है, लाइट का पत्ता ये रखा, लाइट ये रखा, ये चार्ज मतलब सॉकेट है जो चार्जिंग में लगता है अपना जहाँ वाला। उसके बाद ऐसा कुछ डब्बा है इसका, एक मिनट, ये चलो अब इसको इंस्टॉल करते हैं अपन। साथ में ये दो नट दिए हैं और दिए है ये अपने को, ये रबड़ चिपकाने वाली, ये ऐसी चिपक जाती है ना, ये तो चलो इसको करते हैं अपन इंस्टॉल, फिर मिलते हैं। तो भाई काम हो गया चालू अपना, और इसको लगाने आए हैं पवन सेट। तो अब इसको करते हैं अपन इंस्टॉल। बेसिक कस दा भी एक साइड और एक साइड फिर कस दे, फिर चिपका देंगे और फिर कस देंगे दो ही, बस चल जाओ वो सुरख। हाँ अब लगा। बाकी ये लाइट, इसका प्राइस राइस सब लास्ट में बताऊंगा, इसको पहले इंस्टॉल करने की देख लो, चाइना चीज़ है लेकिन। बाकी अपन को चिपकाना इससे ही, अपन को ट्रैक्टर में कोई छेद नहीं करना है, क्योंकि अपना ट्रैक्टर नया, अपन को छेद करके बिगाड़ना नहीं है। बाकी लाइट तो हमने चला के देख ली, बहुत बढ़िया चल रही है। और दोनों साइड से इसको एक बार कस के और फिर लास्ट में दिखाते हैं कि क्या रिस्पॉन्स मिलता है। ये क्या है, कुत्ता? चलो भाई एक बार इसको कस के और फिनिश करके फिर मिलते हैं। भाई इसको कर दिया हमने फिट, इसमें हल्की सी टाइट कर दी है, अभी हल्की सी मतलब ढीली भी है, क्योंकि अपन वहाँ जाकर समझ लेंगे। बाकी चारों अपनी खुटी लगा दीजिए रबड़, ये सी कुछ बनी है अभी। बाकी चलो इसको रखते हैं ऊपर, सामने जाओ, उधर सामने। चलो इसको जमाते हैं। हाँ मतलब बीच में आना चाहिए, और क्या। हाँ चप्पल उतार दे। चलो इसको एक बार फिक्स करके फिर दिखाते हैं आपको। तो भाई लाइट अपनी कुछ हो गई इंस्टॉल ऐसी, इसको अपन ने चलाया डायरेक्ट अपने चार्जिंग वाले पॉइंट से। ये देखो केबल भी इसकी बहुत लंबी दी, जैसे अपन ने अगर जहाँ भी लगाई ना तो आराम से वहाँ तक पहुँच जाएगी। उसके बाद दिन में भी यहाँ पर लाइट दिखो, अगर दिखता हो तो चमक रहा है ना। बाकी इसकी अपन वीडियो रात में और बना के इसमें जोड़ देंगे, और इसमें 3-4 टाइप के अलग अलग जैसे ऑप्शन दिए हैं, क्या 3-4 अलग अलग टाइप से अपन इसको चला सकते हैं। बाकी चलो, तो भाई लाइट लगाने का काम हो गया अपना कंप्लीट। और ये केबल को अभी ऐसे ही इकट्ठी करके थोड़ा सा इसमें पटक दिया, क्योंकि अपन को अभी ऐसा परमानेंट नहीं करना, क्योंकि अपने भाई को भी देना है ये चीज़, उसको सीटी और ये लाइट दोनों चीज़ चाहिए, तभी मैंने इसको फिक्स नहीं करा है अपने को। बाकी तो चलने में तो बहुत बढ़िया लग रही है मेरे को। ये कपड़ा यहाँ पड़ा है, ये देखो ना एक बार। अब इसका सीन अब मैं रात में दिखाता हूँ। बाकी इसकी फिटिंग करने में कोई समस्या नहीं है, बस 2 स्क्रू आएंगे, दो स्क्रू को यहाँ पे लगाना है। उसके बाद ये रबड़ आती है जो कांच पे लगती है ओरिजिनल, तो ये जहाँ पर चिपक जाएगी, इसको अच्छा पोंछ के और अच्छे से आप चिपका देना। और बाकी जॉन डियर में तो ये चार्जिंग पॉइंट दिया ही है, तो आप इसमें लगा के इसको, ये देखो यहाँ से बंद यहाँ से चालू, लेकिन अपनी चाबी तो खैर चालू रहेगी, ये यहाँ से चालू होगी। उसके बाद इसमें चेंजिंग कलर का रहता है, तो वो अंदर से होएगा, अंदर बटन है यहाँ पर एक पीछे साइड, वहाँ से आप कर सकते हो उसको। बाकी अब इसकी वीडियो मैं बनाऊँगा रात में। तो भाई आ गया मैं खेत में, और टाइम हो गया शाम के 4:30, और गाड़ी लेके आया हूँ साइन, क्योंकि पेशेंट घर पे थी नहीं, और बुलेट लाने का मन नहीं हुआ मेरा आज। और बाकी अपना खेत इससे आगे वाला है, और यहाँ तक वहाँ तक जाने की इच्छा भी नहीं है, क्योंकि यार एक टाइप का एक ढोर देखने आते हैं बस कि
खेत में हो तो अपन भगा सकते हैं, नहीं तो फिर ए से जाकर कोई मतलब नहीं है। बाकी ये गाड़ी भी अभी तो फुल, इसमें कोई काम की ज़रूरत नहीं है। बाकी बात है डिस्कवर की, डिस्कवर में अपन को वो कांच रखे हैं अपने, तो ये कांच लगाना मेरे को, क्योंकि गाड़ी में कांच होना ही होना, तो भी चलाने का मज़ा आता है। नहीं तो कोई तो रहते हैं कि शोरूम से ली जब भी निकाल कर रख देंगे। प्लस उसके बाद इसका टायर भी नया है, रिंग भी नहीं है। रिंग के तो खैर हो गए, बहुत दिन हो गए। इसकी रिंग एक बार मेरे से बेंड हो गई थी, मतलब एक बार जैसे दचके में तेज़ फिका गई थी, तो पिछले रिंग बेंड हो गई थी, तो वो नहीं आई है बिल्कुल। इसका टायर भी नया है, ट्यूबलेस गाड़ी तो है ही है। बाकी ये टायर तो एक बार ही बदला है जब से ख़रीदी है, और मतलब एक कंपनी का और एक ये दूसरा है। इसके बाद ये इसका तीसरा है, देखा जाए तो कंपनी के साथ का है, कंपनी को मिला के तीसरा टायर है इसका। बाकी अपनी खेत की रास्ता है बढ़िया। यहाँ पर आके बहुत बहुत मज़ा आता है। और अपनी सभी गाड़ी का नंबर ऐसा ही है, देखो ये इसकी शुरुआत है नंबर की अपनी 55 से चालू है ये। बाकी 66 नंबर है अपने डिस्कवर में, और 77 है फिर अपने पेशन में, और फिर 88 है अपने कई में है, 88 बुलेट में है। उसके बाद 99 जो है वो पल्सर में है। अब देखते हैं, अब थोड़े दिन में इंदौर भी एक बार घूम के आते हैं, फिर अपन वीडियो बनाएंगे सीधे यहाँ सोयाबीन कटाई की, और फिर वो बनती रहेगी अपना मूंग, अपना गेहूं की बोनी तक, क्योंकि उसके बाद बखरा ही लग जाएगी। उसके बाद फिर अपना पलेवा चालू हो जाएगा। तो खैर पलेवा में तो इतना टाइम नहीं लगता है, अपनी 2-2 3-3 मोटर एक खेत में जराक में हो जाता है। वैसे नहर तो यहाँ तक आती नहीं है, उससे पहले ही बोनी हो जाती है हमारी। यहाँ तक आती नहीं है नहर बिल्कुल। नहर भी अपनी कच्ची है, तो इधर ऊपर का एरिया जो है उधर पूरे ही रोक लेते हैं। तो बाकी अब चलो घर, अपन को देखने आना था, देख लिया अपन ने। बाकी ये जो गाड़ी है ये सबसे बढ़िया गाड़ी है घर में, ये और डिस्कवर। मतलब डिस्कवर इसके मामले में कि एवरेज के मामले में, और ये पिकअप के मामले में पल्सर से ज़्यादा पिकअप है। बस बात ये है कि ये गाड़ी तेल ज़्यादा खाती है, सबसे ज़्यादा खाती है। मतलब बुलेट और ये टक्कर के तेल खाती है। बाकी पल्सर भी इससे कम है, वो भी 125 है, ये भी 125 है। तो भाई फाइनली अपन ने बुलेट में भी कस दी अपनी टर्बो सीटी। ये देखो इसकी जो ऊपर की रबड़ आती है वो निकाल दी और सीटी लगा दी यहीं पर। अब इसको करते हैं अपन चालू। उतना मज़ा नहीं यार जितना आना चाहिए। तो ये साउंड है कुछ इसका। चलो निकाल ले। बाकी इसका लाइट एक बार, अब थोड़ा उजाला कम हुआ, इसका लाइट एक बार चेक का कर लो। ये देखो, बाकी मेरे हिसाब से ये थोड़ी सी आगे और लगना था, मतलब थोड़ी सी इधर और लगना था। ये जगह पे, ये जगह पे आना था इसको, और ये पीछे वाला यहाँ पे आना था, तो आगे वाला यहाँ आ जाता। इसको और आगे लगा देंगे अपन, जब कभी निकालूंगा इसको और आगे लगा दूंगा। बाकी अभी भी लाइट देख लो बहुत ज़्यादा दिख रहा है मेरे को, तो कैमरा में इतना फिर भी समझ नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा है, देख लो। चलो इसको बंद करते हैं और टर्बो सीटी अपन वापस न्यूहैलेंड में कस देते हैं। चलो वापस कस दो। इसको लगा दो वापस। निकलेगी तो नहीं भाई, नहीं नहीं फुल कस आ गई है। चलो इसको वापस न्यूहैलेंड में डाल दो। ऊपर ऊपर ऊपर, हाँ बीच में निशान बना तो, हाँ वो।
चलो इसको लगा। भाई अभी हम आ गए खेत साइड और ये देखो ले आर्मी की तैयारी कर रहा है, देखना भुर भुर करके। अरे खेत में यार सोयाबीन मत कूचा यार। भैया इसे कूद गया 12 फीट, इसको 130 रुपए की राशि पवन भाई की तरफ से, जब ब्लॉक उसकी सक्सेस हो जाएगी पूरी फेमस कर देंगे। अभी से भाई यहाँ चल रही है तारक मेहता की शूटिंग, कर दे तो एक बार और मेन कैमरा में देखो। इज्जत कौन लूट रहा, देख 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 हवस का शिकारी उतार दे बस कर। तो भाई रात में कुछ ऐसा आ रहा है सीन, सामने देखो एक बार दीवार में, कभी बाहर निकलेगा जब अलग बना के बच दूंगा। देखो कर चालू। और ऑप्शन और देना तो यार, है ना, या बीच में जा रुकना नहीं था। पट्टी वाले चलो बाकी फिर अब भी और दिखाते हैं। तो अभी भाई हो गई है रात और जैसा कि मैंने बता ही दिया लाइट इसका, ये देखो रेड वाला हल्का सा कम लग रहा है मेरे को, पता नहीं क्यों। उसकी मोड चेंज करके तो बाद में दिखाऊंगा। और इसकी प्राइस की बात करें तो अपन ये मेरे को पड़ी है 400 रुपये में, जो कि मैंने ऑनलाइन बुलवाई है। और ज़्यादा हैवी क्वालिटी की भी नहीं है, ऐसे ही नॉर्मल बोल सकते हैं अपन इसको, या बेकार भी नहीं बोल सकते हैं, बहुत बढ़िया चीज़ है। तो अपन इसकी पूरी वीडियो तो देख लिए फिटिंग की, तो बाकी इसकी प्राइस है 400 के समथिंग में मिल जाएगी आपको ऑनलाइन। तो आज की वीडियो में था इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए सभी भैया को दिल से धन्यवाद, थैंक यू सो मच।